હેલો ફ્રેન્ડ્સ આજે આપણે એશિયાનો સૌથી મોટો કિલ્લો જે તેર કિલોમીટરનો છે એ છે રાજસ્થાનમાં આવેલ ચિત્તોડગઢનો અહીંયા

तो विजय होने के बाद में उन्होंने में एक टावर बना दिया विजय स्तम इसका नाम विजय स्तम हिंदू धर्म के नौ अनुसार बना हुआ ना सर अग्नि वायु बुद्ध शुक्र शनि रवि ऐसे नौ मंजिल का बना हुआ टावर है ना सर। इसमें जाने के लिए भैया मैडम एक सौ सत्पन सीढ़ी अभी भी मौजूद है जो पहले भी थी और अभी भी है ना सर पर कोरोना के बाद गवर्नमेंट ने बंद कर दिया है ना इसलिए वरना पहले नौ मंजिल तक यहाँ से वहां तक नजर जा सकते थे ना सर इसे कोविड के बाद गवर्नमेंट ने बंद कर दिया ना वरना पहले नौ मंजिल तक एंट्री था इसका नीम रखा था ने सर, मारा ना ने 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 सर महाराणा तो कुंभ है चौदह सौ अड़तालीस तो चौदह सौ इसको बनने में समय लगा दस साल का दस साल में इसको लगाने में लागत खर्चा है नब्बे लाख रुपए का लागत खर्चा है सोने चांदी मोरे द्वारा सारा नवलक का भंडार में इकट्ठा रखे थे राजस्थान हमारा पूरा क्षेत्र भर की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है जिसमें राजस्थान के अंदर बत्तीस टावर है जिसमें से राजस्थान के इस किले में दो टावर में आपको देखूंगा एक आप देख रहे हो एक आगे चलेंगे ना जिसमे से राजस्थान का हम लोग है भैया गौरव इसी को मानते था कि हमारे उल्टी हाथ की तरफ जो पुलिस का सिम्बॉल लगता है ना तो अरे सर हमारा इसी का चिन्ह लगता है तो इस टावर को ध्यान से देखो डमरू आकृति का बना रखा है नीचे से दो मिनट चौड़ा है बीच में से सकड़ा है ऊपर से चौड़ा है शिव का जो डमरू होता है वो ऊपर नीचे चौड़ा बीच में सकड़ा होता है तो मारणा कुंभा शिव के परम्परते है इसलिए इस टावर को डमरू आकृति से बना रखा है વિજય સ્તંભની બાજુમાં જ આવેલું છે આ જોહર સ્થળ મેવાડની હજારો સ્થળોએ પોતાના સતીત્વની રક્ષા ખાતર કિલ્લામાં ત્રણ ત્રણ વખત જોહર કરી પોતાના કુળનું ગૌરવ વધાર્યું છે સૌથી પહેલું જોહર ઈસવીસન તેરસો ત્રણ માં રાણી પદ્માવતીના નેતૃત્વ હેઠળ હજારો ક્ષત્ર પદ્માવતી સાથે જોહર કર્યું છે आजोहर પછી 232 વર્ષ પછી બીજીવાર અને એના પછી ફક્ત 33 વર્ષ પછી ત્રીજીવાર એમ ત્રણ વખત જોહર થયું છે વા એક સતી મંદિરતા સોલા શૃંગાર કે આર આંજોને નેડોસર રાણીને પૂજાપાટ કે ઓર હાથ કે જો નિશાન લાગે ના વો ઉસી દીવાર પે દે પરબ તો ટૂટ ગયા હે ના સર વા પૂજાપાટ કરકે 40 બજાર બી દીપ ગેરે કડડે મેં વહા સે યહા તક પૂરે ગાર્ડન મેં નારિયલ ઘી તેલ કપૂર કી લકડે રાલી और सोलह हजार में रानी ने जोहर अपने आप को सती कर लिया तो अलाउद्दीन खिलजी ने पूरे के किले को खंडित किया तो इस सामने मंदिर बना हुआ ऐसा मंदिर को खंडित किया आज भी इस जगह होली के आठवें दिन बाद जो ग्यारह आती ना अपने अपन ग्यारस बोलते हैं उदयपुर एकादशी आती है होली के दिन जो मेवाड़ की पीढ़ी जो क्या उदय सिंह जी उदयपुर चले गए तो उदयपुर में रहने लग गए तो उदयपुर से पीढ़ी चल रही छब्बीस सी पीढ़ी अभी चल मेवाड़ की पीढ़ी हर साल वहां से राजा इस किले में आते हैं और रानी को आत्म शांति में गार्डन के बीच में हवन कुंड में हवन करते हैं હવે આપણે જોઈશું પદ્મિની મહેલ પદ્મિની મહેલ એટલે આખા ચિત્તોડગઢ નું આકર્ષણ કેન્દ્ર આ મહેલ ને તળવ માં પાણીની વચ્ચે બનાવવામાં આવ્યો છે ચિત્તોડના રાજા રતનસિંહે એમની પત્ની પદ્મિની જેને આપણે પદ્માવતી નામથી ઓળખીએ છીએ એ રાણી અત્યંત સુંદર પતિવ્રતા ચતુર અને પરાક્રમી હતા એમને ગરમી ના લાગે એ માટે જલ મહેલ બનાવ્યો હતો તો ખાસ કરીને આ જલ મહેલ જોવા જેવો છે કિલે કા ગેટ કા નામ હે સુરેશ પોલ એના મતલબ સર સૂર્યવંશી પૂરી ફોર્ટ કે અંદર રાજ કે 57 તો સભી રાજા તે સૂર્યવંશી 57 રાજા इस गेट का नाम रखा है नवरोज से उनके वंश के होने के कारण सूरज वंशी होने के कारण सूर्य वंशी के कारण सूरज पोल गेट का नाम रखा होकर नवरोज सर इस गेट को क्या करते हैं राजाओं के समय से शाम के समय बंद करते थे जो सूर्यास्त के समय बंद होता था और सूर्य उदय के समय सुबह के समय इसको खोलते थे अपने भी को सूर्य के बाद नहीं करते सूर्य जैसे पहले बहुत नहीं करते ना तो इसको वहाँ की पीढ़ी चल रही तो शाम के समय गेट उस जमाने से बंद हो रहा था आज भी ये शाम को गेट बंद होगा और सुबह खुला सर तो शाम को गेट बंद होगा सुबह के समय खुलेगा बंद होने का खुलने का समय नहीं ना दीदी सूर्यास्त होगा वही गेट। इस गेट को बंद करने के बाद भी अगर राजाओं का समय हत्ती को मदिरा पान का ड्रिंक कराते थे इससे क्यों करा देते थे कि क्या हाथी के साथ किले का मेन गेट बंद हो जाना भैया तो सेना सारी से इधर से चढ़ाई करती है तो गेट नहीं टूटे तो क्या हाथी को मजिरा पन करा है, तो हाथी जोर से पागल पनते होने कारण जोर से धक्का मारता है तो हाथी को सर में लग रहे उस गेट के तो कंकुच लग रहे हैं तो, लग लग है तो सर में लगने का अंदर हाथी वही गिर जाए पर गेट टूटे नहीं है ना सर आज भी गेट ऐसा है बंद हो जाएगा खुल जाएगा सात दरवाजे चढ़े किए आपने वो किले के पीछे के गेट थे बाई कार से किले के मेन गेट ये बने हुए इधर इधर से से गाड़ी घोड़ा वगैरह कुछ कुछ नहीं नहीं आता जाता पैदल आने जाने का रास्ता रास्ता है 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 ना सात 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 दरवाजे थे पर में से पर में उधर भी अभी दो दो एक और दो। आगे पांचों खंडित हो हो गए क्यों है जब सामने चित्तौड़ा बेलाको समय तो मेन लीधे समय लाइने ते आखो कि જોઈ શકો તો અમે જે જે પોઈન્ટ જોયા એની મેં ઝલક તમને બતાવી છે મને આશા છે કે તમને આ મારો વિડીયો જરૂરથી પસંદ આવશે